बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाज़रीन मोहतरम, तहरीक अज़मत कुरान के प्लेटफार्म से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज ख़ुसूसन उन हज़रात का शुक्रिया अदा कर रहा हूँ जिन्होंने तहरीक अज़मत कुरान के प्लेटफार्म पे इत्माद किया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक ताला के फ़ज़ल व करम से हमने आपके किए हुए तावन को, आपकी मानतों को हक़दार लोगों तक पहुँचाने की पूरी कोशिश की है, जिसमें अल्लाह तबारक ताला ने हमें कामयाबी अता फ़रमाई अपने फ़ज़ल व करम से। हाज़रीन मोहतरम, अल्लाह के फ़ज़ल व करम से अनकरीब हमारा काफ़िला वक़्त मुनासिब पर रवाना होगा, तो आपसे गुजारिश है कि आप दिल खोल कर सलावज़दगान की खिदमत करें। अल्लाह ताला हमारा और आपका हामी नासर हो।